तो दे दो। घर तुम्हारा किराया मैं दूं। तुम भी मेरे भाई हो ना। अच्छा जाओ मेरे बैग से निकालो, मुझे लगता है आज के दिन तुम मेरा बैग खाली करोगे। 1 साल बाद। छोटे भाई क्या बात है? मैंने एक नया iPhone 15 Pro Max लेना है, 5 लाख रुपए तो दे दो। 5 लाख रुपए? तुम मुझे पूरे 1 साल से खा रहे हो, मेरा बैग खाली हो गया। क्या तुम्हारे पास एक भी पैसा नहीं बचा? हाँ 1 साल तो यहीं बैठे खा रहे हो मुफ्त का। मैं 2 करोड़ लेके आया था उसमें। रुक बेटा, तेरा दिल की बात मैं सब जानता हूँ, लेकिन वीडियो को लाइक कर रहा होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। 2 घंटे में खुशखबरी मिलेंगे और रास्ते में सोने का चैन मिलेंगे। जाते जाते कमेंट में आपका नाम लिखकर जाना बेटा।